रोम रोम भाइयों, सिस्टम पार देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। जय हिंद दोस्तों। अरे हैकर है भाई, हैकर। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। अच्छा। क्या बात है सर, क्या बात है सर। इतने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं जी। आलिए रे आलिए, बेटा भग मत जइयो। अच्छा। तेरा बाप यहाँ छोड़कर गया था कि तेरी माँ? हमको मारो, हमको जिंदा मत छोड़ो सालो। हम कोई मंदिर का घंटा है कि कोई भी आके बजा जाता है। अच्छा। अबे तू है कौन तू? रोम रोम भाइयों, सिस्टम पार देंगे। भाई यहाँ पे क्या हो रहा भाई? अरे भाई क्या? टेक्नोलॉजी तो कैसे हैं आप लोग? तो मेरे दोस्तों, आज जो है बहुत जबरदस्त मौत का खेल होने वाला है और इस मौत के खेल में मेरी मौत भी हो सकती है। अच्छा। तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अच्छा। हम सब का मकसद एक ही है, चीन टपाक डम डम। तो चलिए शुरू करते हैं। इतने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं जी। जय हिंद दोस्तों। मजा आएगा ना भिड़ो। तो कैसे हैं आप लोग?
पड़ेगा, मेरे को जाना पड़ेगा, मेरे को जाना पड़ेगा। भाई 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 हेलो, नींद लग गई थी मालिक, तो गाड़ी पलट गई है रास्ते में थोड़ा सा। अच्छा। मम्मी रे, बाप रे, नहीं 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 नहीं, जल्दी वहाँ पे हटो। अबे तू है कौन तू? रोम रोम भाइयों, सिस्टम पार देंगे। चलो बैगन। भाई यहाँ पे क्या हो रहा भाई? अरे भाई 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 टेक्नोलॉजिया, टेक्नोलॉजी। जल्दी वहाँ पे हटो। तो उससे मेरा क्या फायदा? और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। चलो कौन है तू? छोटी बच्ची हो क्या? ये कैसे हो गया? 10 वाला बिस्कुट का पैकेट कितने का है? कौन है तू? मैं बाबा टिल्लू। इधर को देख के बात कर भाई, जब 10 वाला है तो 10 वाला ही है। तो भाई पूछना तो पड़ेगा ना। भाई यहाँ पे क्या हो रहा भाई? चलो गर्मी हो रही तुम्हारा। अरे रुक जा, कोई बात नहीं। रुक जा इधर को। बाप रे, अमेरिका क्या कहता था? क्या हो तुम? आज हम कहते तू क्या है बे? हमें अच्छा। हे प्रभु, हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद, ये क्या हुआ? गला से पानी आ गया, गामछा भी खुल गया मेरा। गलती ये देखिए। अरे भैया, वो तो देख लियो। वाला है तो 10 वाला ही है। तो भाई पूछना तो पड़ेगा ना। भाई यहाँ पे क्या हो रहा भाई? चलो गर्मी हो रही तुम्हारा। अरे रुक जा, कोई बात नहीं। रुक जा इधर को। बाप रे, अमेरिका क्या कहता था? क्या हो तुम? आज हम कहते तू क्या है बे? हमें अच्छा। हे प्रभु, हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद, ये क्या हुआ? गला से पानी आ गया, गामछा भी खुल गया मेरा। गलती ये देखिए। अरे भैया, वो तो देख लियो।